सो लुधियाने शहर विच तेज रफ्तार कार सवारा ने हुड़दंग मचा दिता। बाइक चालक नू टक्कर मार दी, जिदे कारण उसकी लत टुट गई। भजन लगे तो लोगों ने उन्होंने फड़ लिया। सो लुधियाने बीती रात है यानी कि गिल चौक नज़दीक पहावा करते तेज रफ्तार कार सवार कुछ नौजवानों ने सड़क पर खूब हुड़दंग मचाया। इन्हों नौजवानों ने काम तो वापस बाइक पर घर जा रहे व्यक्ति को जोरदार टक्कर मार दी। उस व्यक्ति का बाइक कार दे हेठा घुस गया। हादसा इन्ना भयानक सी कि व्यक्ति की लत ते गड्डी का जिहड़ा टायर है जिहड़ा चढ़ जाता है, जिस कारण उसकी लत टुट जाती है। कार चालक मौके तो भजन लगे। राहगीर लोगों ने पिछा करके उसने दबोच लिया। सो टैक्सी चालका ने जख्मी बाइक सवार को सिविल हस्पताल दे विच दाखिल कराया। जख्मी का नाम सुनील कुमार है। जानकारी देते हुए टैक्सी चालक ने दसिया कि अमृतसर तो लुधियाने सवारी छड्डन आया सी। उसने पाहवा हस्पताल कटते देखिया कुछ लोग शराब के नशे में तेज कार चला रहे ने। बाइक पर आ रहे सुनील नू उन्हां लोगों ने टक्कर मारी। वह नौजवान भज्जन लगे तो लोगों की मदद नाल पिछा करे उन्हां नू फड़ लिया गया। जख्मी सुनील की लत टुट गई। सुनील परिवारक मैंबरों नू सूचित कर दिता है। सो जिन्हां नौजवानों नू फड़िया गया उन्हां दे विचों जिहड़ा लोगों के हाथ एक ही आया सी, बाकी भज गए। सुनील के परिवारक मैंबर पुलिस नू सूचित कर रहे ने। मैं कहा जी मैं मोटरसाइकिल से जा रही अपने घर, मेरे विच कार मारी मुंडे ने, मैनू नहीं पता कौन है मुंडे कौन नहीं। इन्हों मुंडिया पता इन्हें क्या कहते मुंडे फड़े हुए हैं। किन्ने कार च किन्ने बंदे सी जी? ऐ नहीं मैनू पता भाजी। ठीक मेरे हथे भी सट लगी, मेरी लत बिल्कुल ही नहीं हिल रही। मुंडिया पता कहते मुंडे फड़े हुए जी। भाजी मेरी मदद कर दो बस, इन्ना ही मेरी लत का हल हो जाएगा। जिहड़ी किया है सोहरे थले मोसल पूरा वाड़ता होया सी। ये तो भाई पल्ले बन्ने रोड से पिया सी। ਤਾਂ ਨੰਗਨ ਨੇ ਵੇਖਿਆ ਖਲੋਤਾ ਹੈ ਜੀ ਤੇ ਅੰਬਸਰੋਂ ਆਏ ਆ ਡਰੋਪ ਲਾਉਣ ਆਏ ਸੀ ਸਵਾਰੀ ਦਾ। ਅਸੀਂ ਚੱਲ ਅਸੀਂ ਚੱਲ ਹੈਲਪੀ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਵਾਦਾ ਇੱਥੇ ਲਾ ਕੇ ਹੁਣ ਛੱਡਿਆ ਹੈਗਾ। ਗਲਤੀ ਕਿਹਦੀ ਸੀ? ਗਲਤੀ ਭਾਈ ਉਹ ਮੁੰਡਿਆਂ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਮੋਟਰਸਾਈਕਲ ਤੇ ਸੀ। ਹਾਂਜੀ ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਗੱਡੀਆਂ ਦੇ ਭਾਈ ਜਿਹੜੇ ਕਾਰ ਤੇ ਸੀ। ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਕਿੰਨੇ ਜਣੇ ਸੀ ਉਹ? ਉਹ ਚਾਰ ਜਣੇ ਸੀ। ਇੱਕ ਬੰਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਭਾਲਿਆ ਸਰਦਾਰ ਵੀ ਬੋਲ ਕੇ ਗਏ ਸੀ। ਲੱਗਦਾ ਉਹਨੇ ਕੋਈ ਡਰਿੰਕ ਜਾਂ ਨਸ਼ਾ ਵਗੈਰਾ ਜਾਂ ਕੁਝ ਹੋਰ ਕੀਤਾ ਹੋਵੇ। ਭਾਈ ਦਾਰੂ ਵੀ ਸੀ।